हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका। आज मैं अपने इस वीडियो में लैपटॉप के रिपेयरिंग के बारे में बताऊंगा। अगर आपके लैपटॉप का हार्ड डिस्क, रैम, कीबोर्ड या और डिवाइस अगर कुछ प्रॉब्लम है, उसे आप रिप्लेस करना चाहते हैं, उसे आप घर बैठे ही रिप्लेस कर सकते हैं। यह वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक साबित हो सकता है। आप इसे ध्यान से देखिए। आप अपने लैपी को पार्ट को अलग करने के लिए इसे कोई जोर जबरदस्ती न करें। इस वीडियो को प्रॉपर देखें, यह आपके लिए लाभदायक साबित होगा। मैं हूं रविंदर, आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक एंड आईटी।
तो थैंक्स है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में मिलेंगे।